कश्मीर और लद्दाख को जोड़ने वाला जोजिला पास आज एक भयानक मंजर का गवाह बना। एक पल में सब कुछ बर्फ के नीचे दब गया। आखिर क्या हुआ वहां, चलिए जानते हैं। कहा जा रहा है कि जोजिला पास पर एक बड़ा एवलांच बर्फीला तूफान आया है, जिसमें अब तक 7 लोगों की मौत हो चुकी है और 5 लोग बुरी तरह जख्मी हैं। ये हादसा तब हुआ जब रास्ता खोलने का काम चल रहा था। बर्फ इतनी थी कि गाड़ियां और लोग कई फीट नीचे दब गए। इंडियन आर्मी और लोकल एडमिनिस्ट्रेशंस ने फौरन रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। जख्मियों को हॉस्पिटल पहुंचाया गया है, पर खराब मौसम काम में रुकावट बन रहा है। जोजिला पास समुद्री तल से 11,000 फीट की ऊंचाई पर है और ये जम्मू और कश्मीर को लद्दाख से जोड़ने वाली लाइफलाइन है। सर्दियों में यह रास्ता बर्फ की वजह से मौत का जाल बन जाता है। इन मासूम जानों के लिए प्रार्थना करें और ऐसे ही अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सावधान रहें।